दोस्तों मेरा नाम है प्रतीक और आप सभी लोग इस वक्त देख रहे हैं बिकम आईटी यूट्यूब चैनल को। तो दोस्तों जैसे कि आज है 30 जनवरी और 2019, आज एक नया मोबाइल लॉन्च हो रहा है जो कि इंडिया में, हालांकि ये बहुत से देशों में लॉन्च हो चुका है, लेकिन यार क्यों मोबाइल इंडिया में बहुत मतलब बहुत लेट लॉन्च होता है, ऐसा क्यों है? तो इस मोबाइल की थोड़ी सी स्पेसिफिकेशन लेके आए हूँ सिर्फ आप लोगों के लिए। दोस्तों इसका रैम क्या होने वाला है, रोम क्या होने वाला है, कितना जीबी हमें स्टोरेज मिलेगा, कितने रैम का होगा, बैटरी की कैपेसिटी क्या होगी, सब कुछ आपको इस वीडियो में बता दूंगा। बस देरी तो है आपको ये वीडियो पूरी देखने की। तो चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं मोबाइल का नाम बता दूं कि कौन सा मोबाइल है और ये कब लॉन्च हो रहा है। दोस्तों मैं वीडियो के एंडिंग में आपको बता दूंगा ये कब लॉन्च हो रहा है। दोस्तों इसका नाम है वीवो एपेक्स 2019। जी हाँ दोस्तों, वीवो एपेक्स 2019। और मैं आप लोगों को बता दूं ये 5G मोबाइल है। जी हाँ दोस्तों, अब आपने 3G देखा, 2G देखा, 4G देखा, अब ये 5G लॉन्च हो रहा है। और दोस्तों ये बहुत ही जल्द, ना कि 1 महीना 2 महीना, 1 से या 2 दिन में ये वीडियो मतलब ये मोबाइल लॉन्च हो रहा है। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा वीडियो को लंबा ना करते, इसकी स्पेसिफिकेशन हम जान लेते हैं। तो दोस्तों इस मोबाइल में वीवो एपेक्स में जो हमें डिस्प्ले मिलेगी वो डिस्प्ले होगी 6.33 इंच की। जी हाँ दोस्तों, 6.39 इंच की डिस्प्ले हमें देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं स्टोरेज के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे हमें स्टोरेज मिल जाएगा 512 जीबी की। जी हाँ दोस्तों, हमें स्टोरेज यहाँ पे देखने को मिल जाएगा 512 जीबी की। हालांकि ये 5G मोबाइल है दोस्तों, तो इसमें ज़्यादा सब रैम स्टोरेज बहुत ज़्यादा दिए गए हैं और इसका बजट भी काफ़ी अच्छा है। कैमरा हमें 2 कैमरे मिल जाएंगे दोस्तों, एक रियर कैमरा एक फ्रंट कैमरा। और जो रियर कैमरा होगा वो 13 मेगापिक्सल का होगा, जो फ्रंट कैमरा होगा वो 12 मेगापिक्सल का होने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात कर ले बैटरी की कैपेसिटी के बारे में, तो दोस्तों हमें 4100 mAh की बैटरी मिल जाएगी। 4100 mAh देखा जाए दोस्तों तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी कंपनी ने अच्छा दिया है। अब दोस्तों अगर यहाँ पे हम बात कर लेते हैं रैम के बारे में, दोस्तों यहाँ पे हमें रैम मिल जाएगा 12 GB रैम। जी हाँ दोस्तों, 12 GB का रैम मिल जाएगा, क्योंकि ये 5G मोबाइल है दोस्तों। तो जैसा मतलब कि अब डेवलप कर रहा है, टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, तो और जीबी मतलब कि। और दोस्तों इसमें डबल सिम का मतलब 2 सिम सपोर्ट करेंगे। मॉडल एपेक्स 2019। जी हाँ दोस्तों, मॉडल है एपेक्स 2019। ब्रांड की बात करें दोस्तों तो ये वीवो का ब्रांड है। और अभी तक आप रुके हैं लॉन्च डेट पता करने के लिए, तो ये लॉन्च होने वाला है 30 जनवरी 2019 को, यानी आज ये लॉन्च हो जाएगा इंडिया में। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आया यार तो प्लीज़ आप मोबाइल से रिलेटेड कोई भी अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों इस कमाल के वीडियो को यही